चलिए, we are talking about cardiovascular system, CVS. Cardiovascular system, as the name itself indicates, cardio means heart, और हार्ट का जो फंक्शन है दैट इज द पंपिंग ऑफ ब्लड, ओनली फंक्शन ऑफ हार्ट। फिर हम लोग कह रहे हैं वेस्कुलर स्ट्रक्चर्स हैं, आर्टरीज एंड वेन्स मेनली। आर्टरीज मोस्टली कैरी ऑक्सीजनेटेड ब्लड अवे फ्रॉम द हार्ट, और वेन्स की बात करें दे कैरी डीऑक्सीजनेटेड ब्लड टुवर्ड्स द हार्ट। हार्ट अगर पंप नहीं कर पा रहा है, ओनली फंक्शन ऑफ द हार्ट, तो हम लोग कहते हैं देयर इज पंपिंग फेलियर, और जो काम दिया गया था अगर वो भी हार्ट प्रॉपरली वेलकम बैक। मेरी आवाज फिर से जा रही होगी। नेटवर्क हमेशा की तरह थक जाता है और हम लोगों को रेस्ट देता रहता है बीच बीच में। अभी मेरी आवाज मिल रही है सभी को? चलिए ठीक है, वेरी नाइस। कितनी देर का लॉस हुआ है? आई थिंक 1 मिनट का है ना, 1 मिनट का लॉस हुआ है। उसको देख लेते हैं, क्या पढ़ रहे थे हम लोग? वॉल तक पहुंचे थे, है ना। तो चलिए, अगर मान लीजिए मैंने कह दिया ये हार्ट है और ये आपका ट्राइकस्पिड वॉल्व है, अगर ब्लड ऊपर जाने लगे इसके, इसका मतलब कौन सी डिजीज है ये? ट्राइकस्पिड वॉल्व से ऊपर ब्लड जाने लगा है, तो डिजीज क्या है यहाँ पे बताइए। चैट सेक्शन में लिख सकते हैं, माइक भी ऑन कर दिया है। इसका मतलब क्या है डिजीज? रिगर्जिटेशन। वेरी नाइस, ट्राइकस्पिड रिगर्जिटेशन। अगर मान लो यहाँ का जो वॉल्व है वो इनकॉम्पिटेंट हो गया और ब्लड उल्टे डायरेक्शन में चला जा रहा है, अब क्या है? ये एओर्टिक वॉल्व है और ब्लड कहाँ से
एरोटिक रिगर्जिटेशन। एओर्टिक रिगर्जिटेशन। तो अगर ब्लड उल्टे डायरेक्शन में जाने लगे तो हम लोग कह देते हैं रिगर्जिटेशन हो रहा है। दूसरी चीज है कि अगर मान लीजिए ये हार्ट है, मैंने कह दिया किसी का माइट्रल वॉल ब्लॉक हो गया है, हार्ट से ब्लड फॉरवर्ड डायरेक्शन में भी नहीं जा रहा है या कम जा रहा है, अब क्या डिजीज हो गई? वॉल्व नैरो हो गए तो डिजीज क्या हो गई यहाँ पे? स्टेनोसिस हो गई। राइट, और क्योंकि माइट्रल वॉल्व इन्वॉल्व है तो हम लोग कह देते हैं मिट्रल स्टेनोसिस। ठीक है, माइट्रल स्टेनोसिस। तो हम लोगों ने ये चीज भी पढ़ लिया था और मैंने सबको कर दिया है म्यूट। तो हम लोग माइट्रल स्टेनोसिस भी पढ़ लिए थे। आइए दोबारा स्लाइड पे चलते हैं। तो हमारे पास इस तरीके के स्ट्रक्चर्स हैं, 4 वॉल्व्स हैं। पहले हमारे पास एट्रियोवेंट्रिकुलर वॉल्व्स हैं, फिर उसके बाद सेमीलूनर वॉल्व्स हैं। यहाँ पे हम लोगों ने बात किया था रिगर्जिटेशन। रिगर्जिटेशन का मतलब ब्लड फ्लो अपोजिट डायरेक्शन में चला जाए। यहाँ से अगर हो रहा है तो एओर्टिक रिगर्जिटेशन, यहाँ पे हो रहा है माइट्रल रिगर्जिटेशन। ठीक है, तो इस तरीके से 4 डिजीजेस हैं, आगे सबको पढ़ेंगे हम लोग। देन स्टेनोसिस। स्टेनोसिस का मतलब वॉल नैरो हो गए। मान लो ये वाला वॉल नैरो हो गया तो हम लोग कह देते हैं माइट्रल स्टेनोसिस। यहाँ पे हो गया एओर्टिक स्टेनोसिस, यहाँ पे हो गया ट्राइकस्पिड स्टेनोसिस, यहाँ पे हो गया पल्मोनरी स्टेनोसिस। बहुत सिंपल है, स्टेनोसिस में वॉल नैरो हो गया और जो फॉरवर्ड फ्लो होना चाहिए था अब वो भी नहीं हो रहा है। ठीक है, बहुत सिंपल है। चलिए और आगे चलते हैं। इतना पढ़ लेने के बाद यहाँ पे आप लोग देख पा रहे हो प्रेशर इन आर्टीरियल सिस्टम। तो हम लोगों ने कहा था जो हमारा बीपी होता है, जो हम लोग कहते हैं किसी को बीपी की बीमारी हो गई, किसी को हाइपरटेंशन, तो जाहिर सी बात है हम लोग उन्हीं आर्टरीज में ले सकते हैं जो बॉडी के सिस्टम को सप्लाई कर रहा हो। तो अगर हम लोग देखें तो जो नाम लोग नापते हैं ब्रेकियल आर्टरी में नापते हैं, और ब्रेकियल आर्टरी ब्रांच होती है एओर्टा की। और जो बीपी हमारा नॉर्मल होता है दैट इज 120/80 या इससे कम, इससे ज्यादा नहीं। लेकिन इसको हम लोग सिस्टमिक सर्कुलेशन कह रहे हैं, लेकिन ऐसा नहीं कि बाकी कहीं पे और कोई प्रेशर ही नहीं है। अगर यही 120/80 से ज्यादा हो जाता है तो डिजीज होता है एसेंशियल सिस्टमिक हाइपरटेंशन, और हम लोग HTN से डिनोट करते हैं। अगर हम लोग बात करें राइट वेंट्रिकल ने ब्लड पंप किया था पल्मोनरी वॉल्व के थ्रू पल्मोनरी आर्टरी में, यहाँ पे भी तो कुछ प्रेशर होगा। यहाँ पे जो प्रेशर होता है दैट इज 24/12 mmHg। अगर यही 25 से ज्यादा हो जाए, 25 mm से अगर ये ज्यादा हो जाए तो हम लोग कहते हैं सिस्टमिक प्रेशर नहीं बढ़ा है, पल्मोनरी प्रेशर बढ़ गया है, एंड दिस इज नोन एज पल्मोनरी आर्टरी हाइपरटेंशन। ठीक है, तो बहुत ही सिंपल है। यहाँ पे हम लोग बात कर रहे हैं पल्मोनरी हाइपरटेंशन। तो ये भी जानना जरूरी है कि हाइपरटेंशन में कोई जरूरी नहीं है कि पेशेंट में सिस्टमिक हाइपरटेंशन ही हो, लेकिन अगर कुछ मेंशन ना किया जाए तो हम लोग मान के चलते हैं सिस्टमिक हाइपरटेंशन है। तो हम लोग ये पढ़ चुके थे 24/12 ग्रेटर देन कितना 25 mm ऑफ Hg। फिर यहाँ पे हम लोगों ने सारे स्ट्रक्चर्स को देख लिया था क्या क्या कैसे हैं, है ना। राइट वेंट्रिकल, पल्मोनरी वॉल्व हम लोगों ने यहाँ पे देख लिया था। अगेन लॉन्गिट्यूडनल क्रॉस सेक्शन ऑफ हार्ट, किस तरीके से वॉल्व्स होते हैं। सिस्टमिक सर्कुलेशन की बात करें, मतलब जो एओर्टा ने ब्लड दिया है 120/80, ये ज्यादा हो गया तो हाइपरटेंशन। पल्मोनरी सिस्टम में अगर आपका प्रेशर ज्यादा हो गया तो हम लोग कह देते हैं पल्मोनरी हाइपरटेंशन मोर देन 25 mm ऑफ Hg। यहाँ पे भी हम लोगों ने कंडक्टिंग सिस्टम ऑफ हार्ट की बात किया, तो हम लोगों ने कहा है जो इम्पल्स स्टार्ट होगा दैट विल स्टार्ट फ्रॉम SA नोड, और आगे चल के ये AV नोड को जाएगा, फिर बंडल ऑफिस को जाएगा, फिर लेफ्ट और राइट बंडल ब्रांचेस को जाएगा, फिर फाइनली परकिंजी फाइबर को जाएगा। ठीक है, मैंने आपको एक्स्ट्रा बताया था कि सेप्टम वाली जो ब्रांच होगी वो लेफ्ट बंडल ब्रांच से होगी, और सेप्टम आपका लेफ्ट से राइट डिपोलराइज होगा। टू सिंपल टू अंडरस्टैंड, राइट। और जो आपका पेसमेकर होता है वो ऐसे नोड होता है, क्योंकि ऐसे नोड ही 60 से 90 या मान लीजिए 100 ऑन एन एवरेज 72 के रेट से
इम्पल्स प्रोड्यूस करता है और इसको वेंट्रिकल्स को ट्रांसमिट करता है ताकि आपके वेंट्रिकल्स कॉन्ट्रैक्ट कर सकें और ब्लड को पूरी बॉडी में पंप कर सकें। ठीक है, तो हम लोगों ने कहा था SA node and conducting system of heart. SA node will act as pacemaker and on an average SA node will fire approximately at the rate of 72 per minute. हम लोग कहते हैं इम्पल्स जनरेट हुआ, एक्शन पोटेंशियल जनरेट हुआ। रेंज है 60 to 100, ठीक है, एग्जैक्टली है वो 60 to 90, एवरेज है 72 पर मिनट। इस डायग्राम की बात हम लोगों ने काफी डिटेल में की थी, इसको ओवरराइट करते हुए पढ़ लेते हैं। हम लोगों ने कहा SA नोड ने इम्पल्स जनरेट किया, ठीक है। SA नोड है कहाँ? राइट एट्रियम में है। अगर राइट एट्रियम भी छोड़ दो तो SA नोड आपका एट्रियम में है, वेंट्रिकल में नहीं है। इसका मतलब SA नोड अपना इम्पल्स पहले एट्रिया को देगा, एट्रिया पहले कॉन्ट्रैक्ट करेंगी, एट्रिया पहले सिस्टोल करेंगी, ठीक है। कॉन्ट्रैक्ट करने के बाद जाहिर सी बात है एट्रिया फिर रिलैक्स करने लगेंगी, तो एट्रियल सिस्टोल पहले होगा और इसको एंश्योर करता है आपका AV नोड। अगर इम्पल्स SA नोड से AV नोड आ भी गया तो भी AV नोड उसको थोड़ी देर क्या करेगा? रोक के रखेगा, ठीक है। तो हम लोग कहते हैं AV नोड, एट्रियोवेंट्रिकुलर नोड, थोड़ी देर तक इम्पल्सेस को रोक के रखता है, हम लोग कहते हैं AV नोडल डिले, राइट। तो पहले एट्रिया कॉन्ट्रैक्ट करेंगी, फिर उसके बाद ये इम्पल्स AV नोड में रुका रहेगा, फिर उसके बाद AV नोड इसको रिलीज कर देगा वेंट्रिकल्स के लिए। पूरा हार्ट इसी SA नोड के इम्पल्स से कॉन्ट्रैक्ट करेगा, लेकिन पहले एट्रिया करेगा फिर वेंट्रिकल्स। बहुत सिंपल है। हम लोगों ने कह दिया था AV नोड का काम है थोड़ी देर तक SA नोड से आए हुए इम्पल्सेस को ब्लॉक कर देना, फिर उसके बाद पास करना। ये दे देंगे बंडल ऑफ हिस को, जिसका कोई बहुत ज्यादा रेलेवेंस नहीं है। बंडल ऑफ हिस दे देगा लेफ्ट बंडल ब्रांच को, LBB को, और फिर दे देगा राइट बंडल ब्रांच को, RBB को, ताकि अब ये इम्पल्सेस राइट और लेफ्ट वेंट्रिकल को डीपोलराइज कर सकें, ताकि राइट वेंट्रिकल कॉन्ट्रैक्ट करे, पल्मोनरी आर्टरी में ब्लड दे दे, और लेफ्ट वेंट्रिकल कॉन्ट्रैक्ट करे, कहाँ पे ब्लड दे दे? पल्मोनरी वेन, सॉरी एओर्टा में। और लास्ट में जो वेंट्रिकल की मसल डिपोलराइज होती हैं वो ब्रांच लाइक स्ट्रक्चर से परकिंजे फाइबर्स, ये परकिंजे फाइबर्स सबसे फास्टेस्ट कंडक्टर्स होते हैं आपके इस कंडक्टिंग सिस्टम के। रह गया सेप्टल ब्रांच, सेप्टल ब्रांच निकलता है लेफ्ट बंडल ब्रांच से, ठीक है। सब कुछ हम लोग पढ़ चुके हैं, लाइन डायग्राम से भी हम लोगों ने देख लिया था। SA node acts as pacemaker, SA node will pass impulses to AV node, AV node तुरंत आपके वेंट्रिकल्स को नहीं देंगे, थोड़ी देर रोकेंगे ताकि पहले एट्रिया कॉन्ट्रैक्ट हो फिर वेंट्रिकल कॉन्ट्रैक्ट हो। बहुत सिंपल है। SA नोड से AV नोड आया, AV नोड ने थोड़ी देर तक रोक लिया ताकि एट्रिया पहले कॉन्ट्रैक्ट कर लें फिर वेंट्रिकल कॉन्ट्रैक्ट करें। हम लोग कहते हैं AV नोड ने डिले करा दिया इन इम्पल्सेस को, कहाँ के लिए? वेंट्रिकल्स के लिए। तो हम लोग यहाँ पे कहते हैं AV नोडल डिले विच इज नॉर्मल, विच इज फिजियोलॉजिकल। अगर ये इंक्रीज हो जाए तब जाके हम लोग क्या कहते हैं? तब हम लोग कह देते हैं कि ये चीज क्या हो गई? हार्ट ब्लॉक को रिप्रेजेंट कर रही है। फिर हम लोग कहते हैं बंडल ऑफ हिस आया, लेफ्ट बंडल ब्रांच आया, राइट बंडल ब्रांच आया, परकिंजे फाइबर के थ्रू राइट और लेफ्ट वेंट्रिकुलर आपके डीपोलराइज हुए। जितने रेट से ऐसे नोड ने दिया था वो सारे इम्पल्सेस देर सबेर पहुंच गए कहाँ पे? वेंट्रिकल्स में, और फिर अब वेंट्रिकुलर सिस्टोल हुआ। यहाँ पे इंपॉर्टेंट चीज यही है कि जो लेफ्ट बंडल ब्रांच है उसी की एक ब्रांच होती है सेप्टल ब्रांच, जो किसको सप्लाई करती है? जो सप्लाई करती है आपके सेप्टम को। कुछ टर्मिनोलॉजीज थी, हार्ट ब्लॉक। हार्ट ब्लॉक का मतलब है यही आपका AV नोड इम्पल्सेस या तो बिल्कुल वेंट्रिकल्स को ना दे, या तो और रोक के दे, या तो कुछ इम्पल्सेस को ब्लॉक कर दे, तो हम लोग कहते हैं हार्ट ब्लॉक इज बेसिकली कंडक्शन ब्लॉक। AV nodal delay increases or AV node does not conduct these impulses to ventricles at all. हार्ट अटैक का मतलब है जो हार्ट की ब्लड सप्लाई थी वो इतनी कम हो गई कि हार्ट की मसल्स में नेक्रोसिस स्टार्ट हो गया, इन्फाक्शन स्टार्ट हो गया। तो अगर ब्लड सप्लाई ब्लॉक हो जाए तो हार्ट अटैक है, अगर उसका इम्पल्स कंडक्टिंग सिस्टम ब्लॉक हो जाए तो हार्ट ब्लॉक है।
किसी भी रीजन से अगर हार्ट इतना पंप ना कर पाए कि बॉडी की टिश्यूज को एडिक्वेट ऑक्सीजन दे पाए, तो हम लोग कहते हैं हार्ट का काम था एडिक्वेट पंपिंग ऑफ ब्लड, और वो नहीं हो पा रहा है, तो इसका मतलब पेशेंट में हार्ट फेलियर हो गया। ये सब तुम लोग पिछली बार भी पढ़े थे, इसलिए रिवाइज किया जा रहा है क्योंकि पिछली बार का लेक्चर आपका गड़बड़ हो गया था। जो बहुत सारे क्वेश्चंस आते हैं जो हार्ट अटैक वगैरह में भी रेलेवेंट है, हम लोग कहते हैं ब्लड सप्लाई ऑफ हार्ट। हार्ट जो ब्लड पंप करता है, जो हार्ट के अंदर होता है, वो हार्ट की ब्लड सप्लाई नहीं होती, उसको केवल हार्ट को पंप करना है। हार्ट अपना ब्लड एओर्टा में पंप करेगा और एओर्टा से ही कोरोनरी आर्टरी निकलेगी जो हार्ट को राइट और लेफ्ट साइड में सप्लाई करेगी वाया राइट कोरोनरी आर्टरीज एंड लेफ्ट कोरोनरी आर्टरीज। तो कुल मिला के अगर हम लोग बात करें, ब्लड सप्लाई ऑफ हार्ट इज वाया कोरोनरी आर्टरीज, राइट एंड लेफ्ट, और आगे चल के इनकी कुछ ब्रांचेस होती हैं। यही अगर कोई भी आर्टरी या कोई भी ब्रांच ब्लॉक हो जाती तो हम लोग कहते हैं हार्ट अटैक है या मायोकार्डियल इंफार्क्शन है। पूरा हार्ट अटैक, पूरा हार्ट ब्लॉक, पूरा हार्ट फेलियर हम लोगों को इसी यूनिट में पढ़ना है, जितना पीजी के लिहाज से इंपॉर्टेंट है। मैंने कह दिया एओर्टा से कोरोनरी आर्टरी निकली और दो कोरोनरी आर्टरीज हैं, राइट और लेफ्ट। तो मेनली राइट वाला राइट को सप्लाई करता है, राइट साइड में लेफ्ट वाला लेफ्ट को। यहाँ पे भी झगड़ा इस बात का है कि सेप्टम को कौन डिपोलराइज करता है और किस पार्ट को कैसे। तो राइट वाला आगे चल के राइट दो ब्रांचेस में डिवाइड हो जाएगा और लेफ्ट वाला, यहाँ पे हम लोग कहते हैं लेफ्ट सर्कमफ्लेक्स और लेफ्ट एंटीरियर डिसेंडिंग दो मेन ब्रांचेस हैं। इस तरीके से अगर डिटेल में जाते हैं हम लोग तो आपके राइट कोरोनरी आर्टरीज हैं, लेफ्ट कोरोनरी आर्टरीज हैं। यहाँ पे लेफ्ट एंटीरियर डिसेंडिंग आर्टरी जो कि सबसे ज्यादा ब्लॉक होती है, हार्ट अटैक कराती है, और जो लेफ्ट को लेफ्ट साइड में लेटरल साइड में सप्लाई करती है, दैट इज लेफ्ट सर्कमफ्लेक्स आर्टरी। राइट डिसेंडिंग है, पोस्टीरियर डिसेंडिंग कहते हैं हम लोग, और राइट मार्जिनल कहते हैं। तो राइट वाली आर्टरी राइट साइड में सप्लाई करेगी, लेफ्ट वाली लेफ्ट में। अगर मैं कहूँ इस एपेक्स ऑफ हार्ट को कौन सप्लाई करेगा, तो जाहिर सी बात है यार, लेफ्ट वाला सप्लाई करेगा, लेफ्ट एंटीरियर डिसेंडिंग। चलिए, तो कोरोनरी आर्टरीज में वी हैव राइट कोरोनरी आर्टरीज, लेफ्ट कोरोनरी आर्टरीज। राइट में अगर हम लोग बात करें तो राइट पोस्टीरियर डिसेंडिंग आर्टरी और राइट मार्जिनल आर्टरी राइट साइड ऑफ हार्ट को, लेफ्ट एंटीरियर डिसेंडिंग लेफ्ट सर्कमफ्लेक्स आर्टरी लेफ्ट साइड ऑफ हार्ट को। अगर हम लोग कहें हार्ट अटैक किसके ब्लॉकेज से सबसे ज्यादा होता है, तो लेफ्ट एंटीरियर डिसेंडिंग। क्वेश्चन अराइजेस कि जो सेप्टम है, इंटरवेंट्रिकुलर सेप्टम, उसको कौन सप्लाई करेगा। इंटरवेंट्रिकुलर सेप्टम को सप्लाई करते हैं आपके राइट कोरोनरी आर्टरी भी, लेफ्ट कोरोनरी आर्टरी भी। राइट कोरोनरी आर्टरी पोस्टीरियर पीछे के 1/3 को, लेफ्ट कोरोनरी आर्टरी की लेफ्ट एंटीरियर डिसेंडिंग ब्रांच एंटीरियर 2/3 को। तो इंटरवेंट्रिकुलर सेप्टम इज सप्लाइड बाय बोथ एंटीरियर एंड पोस्टीरियर क्या इन सॉरी राइट एंड लेफ्ट कोरोनरी आर्टरीज। तो हम लोग कहते हैं सेप्टम इज सप्लाइड बाय एंटीरियर 2/3 बाय लेफ्ट कोरोनरी आर्टरी की ब्रांच लेफ्ट एंटीरियर डिसेंडिंग, और पोस्टीरियर 1/3 बाय पोस्टीरियर डिसेंडिंग आर्टरी ऑफ राइट कोरोनरी आर्टरी। तो केवल राइट और लेफ्ट याद करना है, दोनों सेप्टम को सप्लाई करते हैं। आइए चलिए कुछ एमसीक्यूज लगाए थे हम लोग। यहाँ पे हम लोग बात कर रहे हैं द वेन्स विच कैरी प्योर ब्लड, मतलब ऑक्सीजनेटेड ब्लड। तो जो वेन्स होती हैं वो तो डीऑक्सीजनेटेड ब्लड ले जाती हैं, लेकिन एक एक्सेप्शन है, पल्मोनरी वेन्स। जो ब्लड ऑक्सीजनेट हो जाता है लंग में, उसको पल्मोनरी वेन्स ले जाती हैं लेफ्ट एट्रियम में, फिर वो लेफ्ट वेंट्रिकल में जाता है, फिर यही ब्लड पूरी बॉडी में पंप हो जाता है। तो आर्टरीज मोस्टली कैरी ऑक्सीजनेटेड ब्लड, बट वेन्स मोस्टली कैरी डीऑक्सीजनेटेड ब्लड। एक्सेप्शंस हर जगह होते हैं, यहाँ पे भी एक्सेप्शन है। चलिए, वेट ऑफ मेल हार्ट। अगर हम लोग मेल हार्ट की बात करें तो यहाँ पे हम लोग कहते हैं, पढ़ा भी था हम लोगों ने, करीब 350 ग्राम का होता है। तो जो ऑप्शन सबसे क्लोजेस्ट है दैट इज 320 to 360। यहाँ पे हम लोग कह रहे हैं राइट कोरोनरी आर्टरी सप्लाइज ऑल स्ट्रक्चर्स एक्सेप्ट। तो राइट वाला तो राइट साइड में है, तो ये एपेक्स आपका होता है, जो सबसे ज्यादा बल्की पोर्शन ऑफ हार्ट होता है लेफ्ट वेंट्रिकल। तो लेफ्ट वेंट्रिकल को तो कौन सप्लाई करेगा, लेफ्ट कोरोनरी आर्टरी। तो एपेक्स ऑफ हार्ट की बात करें तो एपेक्स ऑफ हार्ट आपका लेफ्ट साइड में है और इसको सप्लाई करे नहीं करेगा
राइट कोरोनरी आर्टरी। अब फिर सबसे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आ गया, इंटरवेंट्रिकुलर सेप्टम ऑफ हार्ट इज सप्लाइड बाय। तो यहाँ पे देखिए पहले है राइट कोरोनरी आर्टरी, लेफ्ट कोरोनरी आर्टरी, ठीक है, लेकिन दोनों सप्लाई करते हैं तो आपको एक चूज करना है। इन्होंने दिया एंटीरियर पार्ट बाय राइट कोरोनरी आर्टरी एंड पोस्टीरियर बाय लेफ्ट कोरोनरी आर्टरी, गलत है। सही है एंटीरियर पार्ट बाय एंटीरियर लेफ्ट कोरोनरी आर्टरी एंड पोस्टीरियर बाय राइट कोरोनरी आर्टरी। तो इस तरीके से मल्टीपल चॉइस क्वेश्चंस आते हैं हार्ट के बेसिक से। अब हम लोग बात कर लेते हैं कार्डियक साइकिल। कार्डियक साइकिल हम लोग बात कर लेते हैं हार्ट बीट की, ठीक है। तो हम लोग कहते हैं जो हमारा एवरेज नॉर्मल हार्ट रेट होता है कितना होता है, दैट इज 72 बीट्स पर मिनट, राइट। हम लोग कहते हैं 72 बीट्स पर मिनट, 72 बीट्स पर मिनट, या हम लोग कहते हैं 72 बीट्स पर 60 सेकेंड। इसका मतलब 1 सेकेंड से भी कम टाइम लगता है एक हार्ट बीट में। Therefore, 1 heartbeat is equal to 0.8 second, point पर मिनट, 0.8 सेकेंड, ठीक है। मतलब 1 सेकेंड से भी कम लगा, लेस देन 1 सेकेंड एक हार्ट बीट के लिए, ठीक है। जब हार्ट बीट की बात करते हैं, जब कार्डियक साइकिल की बात करते हैं, तो कार्डियक साइकिल में दो चीजें आती हैं। हार्ट कॉन्ट्रैक्ट करेगा तो हम लोग कह देते हैं दिस इज सिस्टोल, हार्ट रिलैक्स करेगा ताकि ब्लड उसके अंदर आए, हम लोग कह देते हैं दिस इज डायस्टोल। तो सिस्टोल और डायस्टोल दो चीजें हैं यहाँ पे हमारे पास, ठीक है। तो हम लोग कह रहे हैं कार्डियक साइकिल में सिस्टोल और डायस्टोल, ठीक है। अगर कुछ ना मेंशन किया जाए सिस्टोल ये एट्रिया का है कि वेंट्रिकल का है, तो हम लोग कह देंगे फिर ये वेंट्रिकल का है। तो सिस्टोल में एट्रिया सिस्टोल करेगा, कॉन्ट्रैक्ट करेगा, वेंट्रिकल्स कॉन्ट्रैक्ट करेंगे, वेंट्रिकुलर सिस्टोल। हम लोग कहते हैं डायस्टोल में एट्रिया का डायस्टोल होगा और वेंट्रिकल का डायस्टोल होगा, है ना, बहुत सिंपल है। तो अगर कुछ ना लिखा हो तो हम लोग मान के चलते हैं कि वो वेंट्रिकुलर सिस्टोल की बात कर रहे हैं और वेंट्रिकुलर डायस्टोल की बात करते हैं। इफ नथिंग मेंशन कि किसके डायस्टोल की बात हो रही है, मेंशन कंसीडर वेंट्रिकुलर इवेंट, वेंट्रिकुलर इवेंट मतलब वेंट्रिकुलर सिस्टोल एंड डायस्टोल, ठीक है। तो हम लोग कह रहे हैं कार्डियक साइकिल में हार्ट रिलैक्स करेगा और कॉन्ट्रैक्ट करेगा, एट्रिया रिलैक्स करेंगी और एट्रिया कॉन्ट्रैक्ट करेंगी। तो हम लोग कहते हैं यहाँ पे पहले एट्रियल इवेंट ले लें, एट्रियल सिस्टोल, एट्रियल डायस्टोल। दोनों काम करने के लिए एट्रिया को कितना टाइम मिला है, टोटल मिला है आपको 0.8 सेकेंड, सिस्टोल 0.1 सेकेंड का, डायस्टोल 0.7 सेकेंड का, टोटल आपका हो गया 0.8 सेकेंड, ठीक है। तो उसी कार्डियक साइकिल में एट्रिया भी कॉन्ट्रैक्ट कर रही है, वेंट्रिकल भी। दूसरी तरफ हम लोग चलते हैं कार्डियक साइकिल में ही वेंट्रिकुलर सिस्टोल, अभी देखेंगे डायग्राम भी। वेंट्रिकुलर सिस्टोल ये कितना हो जाएगा, 0.3 सेकेंड। इन्होंने पूरी बॉडी में ब्लड पंप करना है और फिर हमारे पास हो जाता है वेंट्रिकुलर डायस्टोल, ये आपका आ जाता है 0.5 सेकेंड, ठीक है। ये भी हो गया आपका 0.8 सेकेंड। तो जो कार्डियक साइकिल होती है यहाँ पे सीरीज ऑफ इवेंट्स होते हैं, स्टार्टिंग विद एट्रियल सिस्टोल, फिर एट्रियल डायस्टोल होगा, फिर वेंट्रिकुलर सिस्टोल, वेंट्रिकुलर डायस्टोल, राइट। लेकिन ऐसा नहीं है, इतना भी सिंपल नहीं है। आपके जो वेंट्रिकुलर इवेंट्स होते हैं, दीज वेंट्रिकुलर इवेंट्स हैव मल्टीपल फेजेस, ये सब पूछे जाते हैं, मल्टीपल फेजेस। तो वेंट्रिकल इवेंट्स के मल्टीपल फेजेस होते हैं। आइए हम लोग एक डायग्राम देखते हैं ताकि
अच्छे से हार्ट को इंटरप्रेट कर सकें। राइट, यहाँ पे हम लोग बात कर रहे हैं इवेंट्स इन कार्डियक साइकिल। ओके, हम लोग देख रहे हैं कि कार्डियक साइकिल के क्या क्या कंपोनेंट्स हैं। राइट, तो वही चीज अभी तक हम लोग डिस्कस कर रहे थे। इवेंट्स इन कार्डियक साइकिल में वी हैव एट्रियल इवेंट, वी हैव वेंट्रिकुलर इवेंट्स, है ना। 72 बीट्स पर मिनट ऑन एन एवरेज हम लोग नॉर्मल हार्ट रेट मानते हैं। और इसमें भी हम लोग कहते हैं अगर एक हार्ट बीट की बात किया जाए, एक कार्डियक साइकिल टू बी प्रिसाइज की बात किया जाए, तो कितना टाइम लगेगा? ओनली 0.8 सेकेंड। इसी में एट्रिया को रिलैक्स और कॉन्ट्रैक्ट करना है, इसी में वेंट्रिकल को रिलैक्स और कॉन्ट्रैक्ट करना है। तो हम लोग कह देते हैं एट्रियल सिस्टोल, एट्रियल डायस्टोल। एट्रियल सिस्टोल 0.1 सेकेंड, एट्रियल डायस्टोल 0.7 सेकेंड। इसी तरीके से वेंट्रिकल इवेंट है, वेंट्रिकुलर सिस्टोल 0.3 सेकेंड, वेंट्रिकुलर डायस्टोल 0.5 सेकेंड। तो कितना सिंपल है, एट्रिया और वेंट्रिकल दोनों ने अपने काम किए, रिलैक्सेशन एंड कॉन्ट्रैक्शन। कुछ ना अगर हो तो डायस्टोल और सिस्टोल आपके वेंट्रिकल इवेंट को ही हम लोग मानते हैं, अगर कुछ मेंशन ना हो। कोई आपसे पूछ ले एट्रियल सिस्टोल कितनी देर का है तो 0.1 सेकेंड, लेकिन अगर कोई पूछ ले सिस्टोल कितनी देर का होता है तो आप कहोगे 0.3 सेकेंड, क्योंकि अगर कुछ नहीं मेंशन है इसका मतलब है वी आर टॉकिंग अबाउट वेंट्रिकुलर इवेंट्स। अब देखो, जो वेंट्रिकुलर इवेंट्स होते हैं इनके कई फेजेस होते हैं, ठीक है। अगर हम लोग सिस्टोल की भी बात करें तो सिस्टोल में भी आपका पहला आइसोवॉल्यूमेट्रिक कॉन्ट्रैक्शन होता है, फिर उसके बाद कॉन्ट्रैक्शन होगा जिससे ब्लड आगे पंप हो जाएगा, इजेक्शन ऑफ ब्लड, ठीक है। तो यहाँ पे हम लोग कह देते हैं इस तरीके से दो फेजेस हैं, एक 0.05 सेकेंड का है, एक 0.22 सेकेंड का है। ये भी कभी कभी पूछ लिया जाता है। जब वेंट्रिकुलर डायस्टोल की बात करते हैं तो अगेन इट कंसिस्ट ऑफ 5 फेजेस। ध्यान रखो, इट कंसिस्ट ऑफ 5 फेजेस और ये बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक है। अगर यहाँ पे मैं मेन 3 फेज की बात करूं, रैपिड, पैसिव, स्लो फिलिंग एंड आपका लास्ट रैपिड, इसी को आप लोग स्लो वाले को कह देते हो डायस्टेसिस, ठीक है। सब पूछे गए हैं ये। प्रोटोडायस्टोल, अभी जस्ट डायस्टोल खत्म हुआ है, कोई एक्टिविटी नहीं हो रही है, 0.04 सेकेंड, ये भी पूछा गया है, ठीक है। ये भी एमसीक्यूज में पूछे गए हैं, कुछ एमसीक्यूज और दिखा देंगे। फिर उसके बाद जैसे पहले कॉन्ट्रैक्शन के पहले आइसोवॉल्यूमेट्रिक कॉन्ट्रैक्शन था, उसी तरीके से डायस्टोल का मतलब रिलैक्सेशन है, रिलैक्सेशन से पहले आइसोवॉल्यूमेट्रिक रिलैक्सेशन है, ठीक है। ये दोनों उतने इंपॉर्टेंट नहीं है, इंपॉर्टेंट आपके ये तीनों फेजेस हैं। तो हम लोगों ने बात भी किया था कि हम लोग वेंट्रिकुलर सिस्टोल, वेंट्रिकुलर डायस्टोल को कहेंगे कि इसमें मल्टीपल फेजेस हैं, मल्टीपल सब डिविजन्स हैं। तो आइए बात कर लेते हैं वेंट्रिकुलर सिस्टोल की। हम लोग बात करेंगे वेंट्रिकुलर सिस्टोल। उम्मीद है कि तुम लोगों को समझ में आ रहा होगा, क्योंकि ये बेसिक लेक्चर है तो कोई डिजीज नहीं पढ़ा रहे हैं, फिजियोलॉजी पढ़ा रहे हैं। वेंट्रिकुलर सिस्टोल को आपने कह दिया था कितनी देर का है, 0.3 सेकेंड का है। इसको भी हम लोगों ने डिवाइड कर दिया है आइसोवॉल्यूमेट्रिक, आइसोवॉल्यूमेट्रिक या आइसोमीट्रिक कर देते हैं, आइसोमीट्रिक कॉन्ट्रैक्शन, ठीक है। और फिर यहाँ पे हम लोग कह देते हैं इजेक्शन पीरियड, मतलब जब ब्लड पंप होने लगेगा। यहाँ से क्वेश्चन नहीं आए हैं, लेकिन ये जरूर पूछा जाता है कितने फेजेस के हैं। फिर इसके अलावा हम लोग चलते हैं वेंट्रिकुलर सिस्टोल के अलावा वेंट्रिकुलर डायस्टोल, वेंट्रिकुलर डायस्टोल। वेंट्रिकुलर डायस्टोल का मतलब वेंट्रिकल की फीलिंग होगी, मतलब वेंट्रिकल आपके रिलैक्स कर रहे होंगे, रिलैक्सेशन। जब रिलैक्स करेंगे तब वेंट्रिकल फिल होगा, और जब ब्लड ब्लड फिल हो जाएगा तो वेंट्रिकल्स क्या करेंगी, कॉन्ट्रैक्ट करके इनको पंप कर देंगी। तो यहाँ पे डायस्टोल के बाद ये शुरू हुआ है, तो हम लोग कहेंगे डायस्टोल के जस्ट बाद वाला फेज है प्रोटो डायस्टोल। पूछा जाता है ये कितनी देर का होता है, 0.04 सेकेंड। फिर उसके बाद अभी जैसे वहां आइसोमीट्रिक कॉन्ट्रैक्शन था, यहाँ आइसोमीट्रिक रिलैक्सेशन है। मीट्रिक रिलैक्सेशन कोई बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंस का नहीं है, छोड़ दो।
अब यहाँ पे 3 फेजेस बहुत इंपॉर्टेंट आ गए। जो थर्ड फेज है हम लोग कहते हैं बहुत तेजी से वेंट्रिकुलर फिलिंग होगी, रैपिड पैसिव वेंट्रिकुलर फिलिंग, सिंपल है। फिर फोर्थ हम लोग कह देते हैं स्लो फिलिंग, खूब तेजी से नहीं, स्लो फिलिंग, जिसको हम लोग कह देते हैं डायस्टेसिस। और फिर हम लोग कह देते हैं अब आपका एट्रिया कॉन्ट्रैक्ट करेगा, लास्ट रैपिड। ठीक है, इसका मतलब अब यहाँ पे एट्रियल कॉन्ट्रैक्शन है, मतलब एट्रियल सिस्टोल आ गया। एट्रिया कॉन्ट्रैक्ट करेगा तो वेंट्रिकल फिल होगा, तो हम लोग कह दे रहे हैं यहाँ पे लास्ट रैपिड फिलिंग, लास्ट रैपिड फिलिंग। और यही आपका एट्रियल कॉन्ट्रैक्शन होता है। मतलब जब एट्रिया कॉन्ट्रैक्ट होगा तो वेंट्रिकल फिल हो रही होगी, मतलब उसका क्या होगा, उसका वेंट्रिकल का डायस्टोल हो रहा होगा। बिल्कुल सही बात है भाई, वही 0.8 सेकेंड मिले हैं, उसी में सब कुछ होना है। तो जो वेंट्रिकुलर कॉन्ट्रैक्ट रिलैक्सेशन का लास्ट फेज होता है वही आपका एट्रियल कॉन्ट्रैक्शन होता है। ठीक है, इसका मतलब अगर एट्रिया ना भी कॉन्ट्रैक्ट करे तो भी वेंट्रिकल की फीलिंग हो रही है। एट्रियल कॉन्ट्रैक्शन केवल लास्ट स्टेप ऑफ वेंट्रिकुलर फीलिंग के लिए रेस्पॉन्सिबल है। तो फिर से हम लोग देख लेते हैं, जब हम लोग बात करते हैं, ये बहुत इंपॉर्टेंट है, वेंट्रिकुलर डायस्टोल। वेंट्रिकुलर डायस्टोल का मतलब है वेंट्रिकुलर रिलैक्सेशन, इसका मतलब फिलिंग ऑफ वेंट्रिकल्स विद ब्लड। वेंट्रिकल्स के पास ब्लड आएगा, फिलिंग ऑफ वेंट्रिकल्स विद ब्लड। तो वेंट्रिकुलर फिलिंग के मेनली अगर मैं आपसे कहूं तो ये 3 फेज हैं, ऊपर वाले दोनों छोड़ दीजिए, वो एमसीक्यूज के लिए हैं। तो यहाँ पे मैं कह रहा हूं अगर इस तरीके का आपका हार्ट है तो ये आपका वेंट्रिकुलर डायस्टोल की बात करें, मतलब फिलिंग की बात करें, तो इसके 3 फेजेस हम लोग कहें, रैपिड, पैसिव मतलब बिना कुछ किए, फिर उसके बाद हम लोग कह देते हैं दूसरा डायस्टेसिस, और तीसरा हम लोग कह देते हैं एट्रियल कॉन्ट्रैक्शन। यही तो बात की है लास्ट के 3। तो इसका मतलब है जो वेंट्रिकुलर की फिलिंग है पहला फेज, बिना एट्रिया के कॉन्ट्रैक्ट किए ये वॉल्स ओपन हो गए और ब्लड आने लगा। तो हम लोग कहते हैं एट्रिया ने मेहनत भी नहीं की, एट्रिया में बस प्रेशर इंक्रीज हो गया। तो पहला हम लोगों ने कह दिया रैपिड पैसिव। फिर उसके बाद जब प्रेशर ग्रेडियंट कम हो गया तो भी ब्लड आता रहा धीरे धीरे, हम लोग कह देते हैं स्लो पैसिव या स्लो फीलिंग, जिसको हम लोग कह देते हैं डायस्टेसिस। अब उसके बाद भाई ब्लड यहाँ होगा, अब एट्रिया की जिम्मेदारी है जो ब्लड बच गया है उसे कॉन्ट्रैक्ट करके पंप कर दें कहाँ पे, वेंट्रिकल्स में। तो फिर हम लोग कहते हैं थर्ड फेज होता है, लास्ट फेज होता है रैपिड फिलिंग का, हम लोग कहते हैं दिस इज एट्रियल कॉन्ट्रैक्शन। एट्रियल कॉन्ट्रैक्शन से आपका लास्ट फिलिंग होता है। तो हम लोग कहते हैं जो डायस्टोल है, अगर कुछ ना लिखें तो वेंट्रिकल का है, तो 1/3 रैपिड फिलिंग, अगला 1/3 डायस्टेसिस मतलब स्लो फिलिंग, लास्ट 1/3 किसकी वजह से, डायस्टेसिस। लास्ट 1/3 आपका है, लास्ट 1/3 है, फिर से रिपीट कर रहा हूँ, एट्रियल कॉन्ट्रैक्शन। ठीक है, मतलब एट्रियल सिस्टोल से। तो इस तरीके से हम लोग देख लिए हैं, पहले रैपिड पैसिव है, फिर स्लो है, फिर उसके बाद लास्ट रैपिड फिलिंग है। लास्ट वाला काम कौन कर रहा है, वेंट्रिकल कर रहा है। अब इतना जान लेने के बाद अब हम लोग हार्ट साउंड पढ़ सकते हैं। ठीक है, तो हम लोगों ने कार्डियक साइकिल पूरा देख लिया, सिस्टोल डायस्टोल देख लिया, कितना टाइम लगता है इसको देख लिया, और फिर हम लोगों ने देखा वेंट्रिकल की जो फिलिंग होती है 5 फेजेस में होती है। क्लिनिकली अगर देखें तो 3 फेजेस में होती है, पहले रैपिड, फिर स्लो हो गया, फिर उसके बाद जो ब्लड एट्रिया में बचा हुआ था सब का सब एट्रिया ने वेंट्रिकल को दे दिया। आइए एक और डायग्राम देखते हैं। इस तरीके से डिफरेंट फेजेस होते हैं कार्डियक साइकिल के, क्वेश्चन सारे फेजेस से आते हैं। ठीक है, अगर हम लोग बात करें प्रोटोडायस्टोल, आइसोवालुमेट्रिक रिलैक्सेशन, रैपिड फिलिंग, फिर उसके बाद स्लो फिलिंग, फिर उसके बाद एट्रियल सिस्टोल, तो ये इतना एरिया आपका क्या होता है, वेंट्रिकल का डायस्टोल।
और ये वाला एरिया आपका होता है वेंट्रिकल का सिस्टोल। बहुत ही सिंपल है। और यहाँ पे डायस्टेसिस ये खा गए, ठीक है। तो ये फर्स्ट 1/3, फिर ये सेकेंड 1/3 और ये लास्ट 1/3 ऑफ फिलिंग। तो बहुत ही सिंपल है। इसी बेसिस पे हम लोग कार्डियक साउंड्स पढ़ेंगे, हार्ट साउंड्स पढ़ेंगे और उनको हम लोग आज ही पढ़ेंगे। ये आपका एक और डायग्रामेटिक रिप्रेजेंटेशन है किस चीज का, कार्डियक साइकिल का। राइट, हम लोगों ने कह दिया पूरा कार्डियक साइकिल 0.8 सेकेंड का है। एट्रियल सिस्टोल हम लोगों ने कह दिया 0.1 सेकेंड का है, ठीक है। एट्रियल अगर हम लोग डायस्टोल की बात करें तो 0.7 सेकेंड का है, ठीक है। वेंट्रिकुलर सिस्टोल की बात करें तो 0.3 सेकेंड का है। वेंट्रिकुलर डायस्टोल की बात करें तो 0.5 सेकेंड का है। अब तुम लोग जरूरत से ज्यादा इसको समझ गए होगे, देयर मस्ट बी नो प्रॉब्लम। अब आप बात कर लेते हैं हार्ट साउंड्स की। अब हार्ट साउंड्स हम लोग समझ सकते हैं, अभी तक तो बड़ा दिक्कत हो जाता हार्ट साउंड समझने में। तो हम लोग कहते हैं नॉर्मली ओनली टू हार्ट साउंड्स, नॉर्मली टू हार्ट साउंड्स, ठीक है। दैट इज S1 एंड S2। S1 को हम लोग कह देते हैं लब। कोई बहुत रोमांटिक आदमी रहा होगा जिसने नाम रखा है लब, और किसी को डंप कर दिया गया होगा, उन्होंने रख दिया डब। डब या डब कुछ भी कह लीजिए, लब एंड डब। तो इस तरीके से आप लोग देख पा रहे हो हार्ट साउंड्स हैं। तो नॉर्मली अगर बात करें तो दो ही हार्ट साउंड्स हैं, S1 और S2। S फॉर साउंड, S1 फॉर फर्स्ट साउंड, S2 फॉर सेकेंड साउंड, S1 एंड S2। और नॉर्मली अगर हम कहें ये दोनों नॉर्मली साउंड्स प्रोड्यूस्ड ओनली बाय क्लोजर ऑफ वॉल्व्स, क्लोजर ऑफ वॉल्व्स। नॉर्मल कंडीशन में ओपनिंग ऑफ वॉल्व्स डू नॉट प्रोड्यूस साउंड्स, ओपनिंग ऑफ वॉल्व्स डू नॉट प्रोड्यूस साउंड्स। तो जो हमारे लब डब है, इसका मतलब ये वॉल्व के किसकी वजह से हो रहे होंगे, क्लोजर की वजह से हो रहे हैं। वॉल्व क्लोज होंगे तभी ये आपके साउंड्स प्रोड्यूस होंगे, ठीक है। तो हम लोग यहाँ पे बात कर ले रहे हैं, जैसे मान लीजिए आपका ये हार्ट है। सिंपल समझते हैं, फर्स्ट और सेकंड तो इजी है। जब एट्रिया और वेंट्रिकल के बीच के वॉल्व क्लोज होंगे, लगभग दोनों साथ क्लोज होते हैं, इस तरीके का बना लिया जाए। यहाँ पे मैंने कह दिया जब तक ये ओपन है कोई साउंड नहीं प्रोड्यूस करेगा, लेकिन जब यही वॉल्व आपके क्लोज होंगे तो आपस में टकराएंगे, साउंड प्रोड्यूस होगा। मैंने कह दिया दिस इज ट्राइकस्पिड वॉल्व, दिस इज माइट्रल वॉल्व, और इन दोनों को मैंने कह दिया एट्रियो वेंट्रिकुलर वॉल्व, एट्रियो वेंट्रिकुलर वॉल्व। जब ये क्लोज होंगे तो साउंड प्रोड्यूस होगा, हम लोग कह देते हैं S1, इसी को हम लोग कह देते हैं लब। राइट, तो अगर क्लोजर ऑफ एट्रियो वेंट्रिकुलर वॉल्व की बात करें तो दे विल प्रोड्यूस अ साउंड ऑलमोस्ट साइमल्टेनियसली, दे विल क्लोज एंड दे विल प्रोड्यूस अ साउंड नोन एज लब। फिर उसके बाद हम लोग कह दे रहे हैं यहाँ पे हमारे पास दो और सेमी लूनर वॉल्व्स हैं, सेमी लूनर वॉल्व, दिस इज पल्मोनरी वॉल्व, दिस इज एओर्टिक वॉल्व। ये आपके क्या है, सेमी लूनर वॉल्व्स हैं, हाफ मून शेप होते हैं सेमी लूनर वॉल्व्स। और ये हम लोग कह देते हैं जब ये क्लोज होंगे तो क्या आएगा, S2 आएगा, ठीक है। S2 को हम लोग दो पार्ट में डिवाइड कर देते हैं, पल्मोनरी और एओर्टिक, ठीक है। तो हम लोग बहुत ही सिंपली देख लिए हैं फर्स्ट हार्ट साउंड। अगर हम लोग बात करें S1 फर्स्ट हार्ट साउंड, ठीक है, जिसको हम लोग लब कह देते हैं, ड्यू टू क्लोजर ऑफ एट्रियोवेंट्रिकुलर वॉल्व्स, एट्रियोवेंट्रिकुलर वॉल्व्स हम लोग कह देते हैं ट्राइकस्पिड वॉल्व एंड माइट्रल वॉल्व। चलिए S1 की बात अभी खत्म कर देते हैं। यहाँ पे कभी कभी पूछ लिया जाता है कितना टाइम लगता है S1 में, हम लोग कह देते हैं 0.9 सेकेंड से 0.09 सेकेंड से 0.09 सेकेंड से टू 0.18 सेकेंड तक। अभी देखेंगे, ये भी पूछा गया क्वेश्चन है, अभी इसको सॉल्व भी कराएंगे।
दूसरा अगर हम लोग बात करें सेकेंड हार्ट साउंड को हम लोग S2 कहते हैं, साउंड नंबर 2 सेकेंड हार्ट साउंड, और इसी को हम लोग कह देते हैं डब। तो यहाँ पे अगर हम लोग बात करें तो ड्यू टू क्लोजर ऑफ एट्रियोवेंट्रिकुलर वॉल्व्स, atrioventricular valves, atrioventricular valves, that is pulmonary valve and aortic valve, right? फर्स्ट और सेकंड हार्ट साउंड तो हम लोग समझ लिए, थर्ड और फोर्थ तो और इजी है, इसी सीक्वेंस में चलना है। तो यहाँ पे अगर हम लोग एक चार्ट ले लेते हैं आगे चलने से पहले, तो हमारे पास 4 हार्ट साउंड्स हैं, जो कि यहाँ पे आप लोग देख पा रहे हो। सबसे पहले हम लोग S1 की बात कर रहे हैं। S1 ड्यू टू क्लोजर ऑफ एट्रियोवेंट्रिकुलर वॉल्व्स, और जब S2 की बात करते हैं ड्यू टू क्लोजर ऑफ सेमीलूनर वॉल्व्स। ये लब है, ये डब है, ठीक है। यहाँ पे हम लोग कहते हैं जो S1 का ड्यूरेशन है दैट इज 0.10217, हम लोग याद करने के लिए 0.9 सेकेंड टू 0.92 या 18 इतना सेकेंड। अभी तक केवल S1 का ड्यूरेशन इन लोगों ने पूछा है, लेकिन ये हमेशा पूछते रहते हैं S1 और S2 क्यों होते हैं। S1 आपका लब है, S2 आपका डब है। अब आपका आ गया S3 इसी ऑर्डर में, S4 इसी ऑर्डर में। ये दोनों आपके ज्यादातर एबनॉर्मल हार्ट साउंड्स हैं, ये वॉल के क्लोजर से नहीं होते, ज्यादातर एबनॉर्मल, कभी कभी नॉर्मल भी हो सकते हैं, एबनॉर्मल हार्ट साउंड्स, ठीक है। तो हम लोग कह देते हैं S3 थर्ड हार्ट साउंड, S4। अब देखो कितना इजी है, अगर मान लीजिए मैंने कह दिया S1 S2 तो देख लिया है, S3 और S4 की बात करें, थर्ड S3 मतलब थर्ड हार्ट साउंड, राइट। ज्यादातर पैथोलॉजिकल होगा, पैथोलॉजिकल, कुछ कंडीशंस में फिजियोलॉजिकल भी हो सकता है, लेकिन अभी छोड़ दीजिए। तो ये क्यों प्रोड्यूस होगा, ये इसलिए प्रोड्यूस होगा क्योंकि आपका ये डायस्टोल में आएगा साउंड, और डायस्टोल का जो पहला पार्ट था जो हम लोग क्लिनिकली कह रहे थे, हम लोग कहते हैं ड्यू टू रैपिड फिलिंग, रैपिड पैसिव फिलिंग ऑफ वेंट्रिकल्स। तो हम लोगों ने बात किया था किसका, वेंट्रिकुलर डायस्टोल का, है ना। ये डायस्टोलिक साउंड है एंड दिस इज प्रोड्यूस्ड बाय रैपिड पैसिव फिलिंग। अगर इस समय टर्बुलेंस हो जाए, मतलब हार्ट में कोई ऐसी प्रॉब्लम हो, ये रैपिड और रैपिड हो जाए, ठीक है। अभी समराइज करते हैं, फिर हम लोग एक और हार्ट साउंड देख लेते हैं, फोर्थ हार्ट साउंड, S4 फोर्थ हार्ट साउंड, राइट। दिस इज ऑल्सो पैथोलॉजिकल, मोस्टली पैथोलॉजिकल की अगर बात करें, इसको भी हम लोग कह रहे हैं डायस्टोल है, और ये डायस्टोल के लास्ट फेज में होने वाला है, लास्ट फेज में। लास्ट फेज क्या था, लास्ट रैपिड फिलिंग, जिसको हम लोग क्या कह देते थे, एट्रियल कॉन्ट्रैक्शन। अगर किसी में एट्रिया बहुत तेज कॉन्ट्रैक्ट करेगी, बहुत तेज सिस्टोल करेगी, तो फोर्थ हार्ट साउंड आएगा। कितना सिंपल है अगर ओवरऑल इसको देखा जाए हार्ट साउंड को पढ़ाई करने में, ठीक है। तो हम लोग देखो कितना इजीली पढ़ ले रहे हैं। हम लोगों ने कहा था जब वेंट्रिकल का डायस्टोल होगा तो मेनली क्लिनिकली 3 फेजेस होते हैं। पहला हम लोगों ने कह दिया था आराम से रैपिड पैसिव था, रैपिड पैसिव फिलिंग, फिर हम लोगों ने कह दिया था, फिर स्लो हो गया था डायस्टेसिस, फिर हम लोगों ने कह दिया था एट्रियल कॉन्ट्रैक्शन। तो कितना सिंपल है, S1 हम लोग जान गए, S2 हम लोग जान गए, S3 इसकी वजह से हो जाएगा, S4 इसकी वजह से हो जाएगा। तो चीजें कितनी सिंपल हैं, केवल कार्डियक साइकिल जान लेने की वजह से, है ना। तो इसको हम लोग कितना इजीली समराइज कर सकते हैं। अगर S1 की बात करें तो हम लोग क्या कह सकते हैं, यहाँ पे S1 की बात करें तो क्लोजर एट्रियोवेंट्रिकुलर वॉल्व्स, मतलब माइट्रल वॉल्व एंड ट्राइकस्पिड वॉल्व। S2 की अगर बात करें तो अगेन क्लोजर ऑफ सेमी लूनर वॉल्व्स,
सेमी लोनर वॉल्स की बात करें, पल्मोनरी वॉल्व, एनेओटिक वॉल्व। अगर S3 की बात करें, कौन सा पहले आएगा? रैपिड पैसिव फिलिंग वाला, ड्यू टू रैपिड फिलिंग। अगर S4 की बात करें तो एट्रिया ने इतनी तेज कॉन्ट्रैक्ट कर दिया, एक साउंड और आ गया, हम लोग कहते हैं ड्यू टू एट्रियल कॉन्ट्रैक्शन। एक एक पॉइंट से क्वेश्चन है, इसको तुम एफर्ट नहीं कर सकते मिस करना। अब इसमें कोई कंफ्यूजन भी नहीं होगा कि S3 क्यों आता है, S4 क्यों आता है, इसी ऑर्डर से ही तो आ रहा है ना। आइए अब कुछ और मल्टीपल चॉइस क्वेश्चंस ले लेते हैं। यहाँ पे आप लोग देख पा रहे हो, इन्होंने पूछा है ड्यूरेशन ऑफ फर्स्ट हार्ट साउंड। मतलब कोई इंसान PhD करके गया है कि पहला हार्ट साउंड प्रोड्यूस हो रहा है कितने टाइम का है। तो मैंने आपको याद करने के लिए बताया था 0.9 सेकेंड टू 0.18 सेकेंड। आइडियली जो हम लोग कहते हैं, जो आइडियल टाइम है वो ये है, एक उससे कम ज्यादा है, 0.10 से या 0.10 से लेके कितना है 0.17। यहाँ पे जो ऑप्शन आपका फिट बैठ रहा है, कौन सा बैठ रहा है? अगर हम लोग कहते हैं जो बुक में दे रखा है 0.10 टू 0.17, राइट। तो यहाँ पे जो सबसे फिट ऑप्शन बैठ रहा है वो ये बैठ रहा है, ठीक है। उससे एक कम दे दिया इन्होंने 0.9, और उससे एक ज्यादा दे दिया, तो रेंज में ही है 1.8, ठीक है। एक कम कर दिया है और एक ज्यादा कर दिया है, मतलब कुल मिला के इसी को और रेंज को इन्होंने बढ़ा दिया है। आंसर आपको ये टिक करना है, ठीक है। तो बहुत सारे और भी MCQs हैं, लेकिन अभी कार्डियक सिस्टम की स्टार्टिंग है, सारे MCQ आज ही ना लगा लो, चैट सेक्शन में आओ। बड़ी एनर्जी लग गई, तुम लोग बताओ कितने लोग